मध्य प्रदेश के खंडवा में प्रशासन ने एक ऐसी जगह का पर्दाफाश किया है जिसे देखकर पुलिस और अधिकारियों के भी होश उड़ गए। खंडवा के इमलीपुरा इलाके में एक घर के अंदर जानवरों की चर्बी और हड्डियों को पिघलाकर एक बड़ी मात्रा में नकली घी तैयार किया जा रहा था। शुक्रवार को जब पुलिस विभाग और खाद्य विभाग की टीम ने छापेमारी की तो वहां पर 3350 लीटर नकली घी बरामद किया। प्रशासन को बड़ी संख्या में जानवरों के अवशेष और उनकी खालें भी मिली हैं, जिन्हें गलाकर ये मिलावटी खेल चल रहा था। पुलिस ने इस मामले के मुख्य आरोपी अनवर कुरैशी को हिरासत में ले लिया है और जब्त किए गए माल को टेस्ट करने के लिए भोपाल लैब भेज दिया गया है। शुरुआती रिपोर्ट में पता चला है कि ये नकली घी स्थानीय बाजारों और होटलों में सप्लाई किया जा रहा था। प्रशासन अब इस पूरे नेटवर्क की गहराई से जांच कर रहा है। मेरा आपसे अनुरोध है, जो आप बाजार से घी खरीदते हो उसका एक बार लैब टेस्ट जरूर करवा लें।